बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता गोविंदा के पैर में गोली लग गई है। खबरों की माने तो ये घटना सुबह करीब 5 बजे की है। दरअसल गोविंदा सुबह कोलकाता जाने के लिए निकल रहे थे, तब ये घटना हुई। खबर है कि वो अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर साफ कर रहे थे, तभी मिस फायर हो गया। ऐसे में गोविंदा जी को अब क्रिटिकल केयर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अभिनेता की हालत अभी स्थिर बताई जा रही है। डॉक्टर ने गोली निकाल दी है और उनकी हालत ठीक है। वो अभी अस्पताल में है। वैसे जिस समय गोविंदा के पैर में गोली लगी, उनकी पत्नी सुनीता घर पर नहीं थी। सुनीता उस समय जयपुर में थी और अब वो मुंबई पहुंच चुकी है। हम तो यही कहेंगे कि गेट वेल गोविंदा जी सून। मुंबई से विदिता प्रताप, नेशन नाउ।